बच्चों की मौत मामले में एक्शन में अब केंद्र सरकार है और सरकार की राज्यों के साथ बैठक है। कफ सिरप पर राज्यों के साथ यह बैठक होगी। थोड़ी देर में बैठक की शुरुआत होने वाली है। आपको बता दें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से यह बैठक होगी। एमपी राजस्थान में बच्चों की मौत के बाद एक्शन में पूरी तरह से सरकार नजर आ रही है। तो बच्चों की मौत मामले में एक्शन में केंद्र सरकार है और केंद्र सरकार के राज्यों के साथ ये बैठक बेहद ही महत्वपूर्ण मानी जा सकती है। कफ सिरप पर राज्यों के साथ ये बैठक होगी। थोड़ी देर में इस बैठक की शुरुआत हो जाएगी और ये जो बैठक है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। एमपी राजस्थान में बच्चों की मौत के बाद ये एक्शन नजर आ रहा है। आपको बता दें कि सिरप पीने से बच्चों की जान चली गई और उसके बाद ही कई सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत मामले में एक्शन अब तेज हो चुका है। मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है। जांच करने के लिए तमिलनाडु एसआईटी जाएगी। मामले में डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हुई है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने कफ सिरप लिखा था। सीएम ने सख्त कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं। बच्चों की मौत मामले में लगातार एक्शन लिया जा रहा है। सरकार पूरी तरह से सख्त नजर आ रही है और इसी मामले में अब एसआईटी का गठन किया गया है। जांच के लिए अब तमिलनाडु जाने वाली है एसआईटी। मामले में डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी भी हुई है। आपको ये भी जानकारी दें कि जो डॉक्टर प्रवीण सोनी हैं उन्होंने कफ सिरप लिखा था और सीएम ने सख्त कार्रवाई के निर्देश भी दे दिए हैं। कारण से अभी तो हमने जो जानकारी ली उसमें 14 बच्चों की मृत्यु का हमारे पास लिस्ट आया है। शासन की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा 4 जो बच्चों जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिजनों के लिए 4 लाख रुपए की अभी मदद की घोषणा की गई है। कि जो बच्चे अभी एडमिट हैं, कितनी तादाद है? 5 बच्चे अभी एडमिट हैं, तो उनका जो भी इलाज में खर्चा होगा वो शासन के द्वारा वहन किया जाएगा। हमारे ज़िले में ये जो मृत्यु इतने बच्चों की हुई है तो इसलिए हम इसमें एफआईआर के लिए भी कार्रवाई कर रहे हैं। तो जो जिला एसपी हैं उनसे भी मेरी बात हुई है, तो इसमें वो आगे एसआईटी का भी गठन कर रहे हैं। एसडीओपी जो परासिया हैं उनके नेतृत्व में एक एसआईटी का गठन किया जाएगा और शीघ्र ही जो है वो तमिलनाडु अगर उन्हें जाना क्या तमिलनाडु ही भी वो टीम हम रवाना करेंगे और जाकर के कार्रवाई करेंगे। और इसी सिलसिले में कल एक मुकदमा कायम किया गया है परासिया थाने में और मुकदमा जो है 105 BNS 276 BNS और 27A ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट, इसके तहत जो है इसमें मुकदमा पंजीबद्ध किया गया है। और अभी हाल फिलहाल इसमें चूँकि जो मैन्युफैक्चरर है वो तमिलनाडु की कंपनी है, श्रीशान फार्मास्यूटिकल कांचीपुरम की कंपनी है, उसके खिलाफ भी मुकदमा रजिस्टर किया गया है। और जिसने जो डॉक्टर जिसने कि प्रिस्क्राइब की थी मेडिसिन, डॉक्टर प्रवीण सोनी, उनके खिलाफ जो है अभी मुकदमा कायम किया गया। और फर्दर हम इसमें जो फैक्ट्स आते जाएंगे, जो तथ्य उसमें आते जाएंगे, उसके हिसाब से जो आगे हम फर्दर हम कार्रवाई करते जाएंगे। और इसी पूरे मामले पर जो है डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला ने भी बयान दिया है। आइए वो भी सुन लेते हैं। जैसे ही रिपोर्ट आई है पूरे मध्य प्रदेश में उसको बैन किया और इस घटना के बाद से कोई भी सिरप कहीं भी न बिके इसका प्रयास भी किया और तत्काल उस फैक्ट्री के खिलाफ एफआईआर, जिस डॉक्टर ने उसको रिकमेंड किया उसको सस्पेंशन का कार्रवाई। सरकार बहुत संवेदनशील है इस मामले में। खुद ही इतनी मासूम बच्चों की जो मृत्यु हुई है इसमें किसी को बचाने का या बचने का सवाल ही खड़ा नहीं होता है। ये परिस्थितियाँ क्यों निर्मित हुई है उसकी जड़ में जाकर जो कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। करेंगे जबलपुर की। जबलपुर का भी जिक्र कर लेते हैं, आखिर यहाँ पर क्या कुछ खास है। आज जबलपुर से कौन कौन सी खबर आई है उन सभी का हम जिक्र करेंगे। और सबसे पहले आपको बता दें बच्चों की मौत मामले में यहाँ पर बड़ा एक्शन लिया गया है। ड्रग और औषधि विभाग ने गोदाम को सील कर दिया है। ये बच्चों की मौत मामले में बड़ा एक्शन है। ड्रग और औषधि विभाग ने गोदाम को सील कर दिया। कटारिया फार्मास्यूटिकल का गोदाम सील किया गया। कटारिया ने छिंदवाड़ा में सप्लाई किए थे सिरप। चेन्नई से मंगाई थी 660 कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप। कफ सिरप से छिंदवाड़ा में 14 बच्चों की मौत हुई है। ज्यादा जानकारी लेंगे, सहयोगी पवन हमारे साथ जुड़ गए हैं। पवन, बच्चों की मौत मामले में लगातार एक्शन हम देख रहे हैं। ड्रग और औषधि विभाग ने गोदाम को सील कर दिया है और ज्यादा क्या जानकारी है?
जी बिल्कुल, ये पूरी कार्रवाई जो है लगभग 4 दिन से चल रही है जब से ये घटना सामने आई है। और जबलपुर के कटारिया फार्मास्यूटिकल्स के बारे में जब जानकारी सामने आई कि यहाँ से ये कफ सिरप सप्लाई किए गए थे छिंदवाड़ा में 3 मेडिकल स्टोर के संचालक को, तब से ही ड्रग विभाग जो है वो उस पर निगरानी रख रहा है। 2 दिन पहले रेड कार्यवाही की है और आज जब रिपोर्ट आई कि जो कोल्ड ड्रिप कफ सिरप है उसकी रिपोर्ट आई कि वो उसमें अमानक है, वो तब उसके बाद में ये कार्रवाई की गई है। गोडाउन सील किया गया है और बाकी सारी दवाइयां जितनी भी उन्होंने अभी तक खरीदी हैं, बेची हैं, इन सारी चीजों की जानकारी ड्रग विभाग निकाल रहा है। फिलहाल गोडाउन सील किया है और संचालक को किसी भी प्रकार के व्यापार या सप्लाई से रोक दिया गया है। तो कहीं ना कहीं बड़ी कार्रवाई है। छिंदवाड़ा में जो घटना हुई है उसके बाद में लगातार बच्चों की मौतें, अभी भी सिलसिला थमा नहीं है। कहीं ना कहीं एक्शन नजर आ रहा है ड्रग विभाग का और ये एक्शन आगे भी जारी रहेगा। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया फिलहाल पवन। जी, छिंदवाड़ा में जो बच्चों की मृत्यु का समाचार प्राप्त हुआ था जिसमें कोल्ड ड्रिप सिरप का संलिप्तता समझ में आ रही थी, तो उसका समाचार प्राप्त होते ही इनका जो जांच करी गई थी उसमें जो स्टॉक था, यहाँ से सप्लाई पाई गई थी कोल्ड ड्रिप सिरप की, तो तुरंत जो भी स्टॉक था उसको सीज कर दिया गया था। चेन्नई से इनने 660 सिरप बुलवाई थी। इसमें अभी छिंदवाड़ा में हाल ही में जो घटना हुई है, जो कफ सिरप के माध्यम से कुछ बच्चों की जो जान गई है, तो उस विषय में एक ड्रग इंस्पेक्टर जो जबलपुर हैं उन्होंने यहाँ जांच की है और ये एक्चुअली ये कटारिया फार्म्स हैं, इन्होंने जो सप्लाई है जो डिस्ट्रीब्यूट करते थे छिंदवाड़ा में,